أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم and a very good morning dear MBBS third year. Starting with today's unit, if you have any questions regarding the introduction of mycology, you are most welcome to ask me. So starting with today's lecture, that is systemic mycosis. ये हमारा second unit है इसमें. Starting with a motivational quote of Qaid Muhammad Ali Jinnah, I do not believe in taking the right decision. I take a decision and make it right. तो इसका ये मतलब है कि जब आप डिसीजन ले लें तो उसके ऊपर स्टिक रहें और उसको सही करके दिखाएं. आने वाले वक्त को सही बताएं कि हमने सही डिसीजन लिया. सो कंटिन्यूइंग विद द लर्निंग आउटकम्स फॉर टुडेज लेक्चर, By the end of this session, we will be able to define dimorphic fungi. We will discuss different aspects of systemic mycosis. और systemic mycosis में कितनी तरह के आज हम patients देखेंगे. We will discuss coccidioides, blastomyces, histoplasma and paracoccidioides. तो इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है. ये प्रैक्टिस के साथ और रिहर्सल के साथ आपको इनके नाम, प्रोनंसिएशन एंड स्पेलिंग्स यू विल बी वेल फेमिलियर विद. कॉक्सीडायोआयोटिस, ब्लास्टोमाइसिस, हिस्टोप्लाज्मा एंड पैराकॉक्सीडायोआयोटिस. एंड इन द एंड वी विल मीट विद फोर पेशेंट्स दैट आर सिटिंग इन आउटडोर डिपार्टमेंट ऑफ आवर हॉस्पिटल एंड वी विल ट्राई टू मैनेज देयर प्रॉब्लम्स दैट आर रिलेटेड टू सिस्टेमिक माइकोसिस. Our first learning outcome, what are dimorphic fungi? Dimorphic fungi, jaisa naam se zahir hai, di means two. So they exhibit two types of morphology at two different temperatures or environments. Upar wali tasveer dekhte hain hum, aap ye dekhiye ki mold form mein environment. Jab wahan environment mein to ye mold ke taur pe present ho rahe hain. Lekin once it enters the human body, then it exhibits itself as a yeast. So they can either act as yeast or molds. They typically exist in the environment as a mold. But when spores are inhaled, they grow in the host as a yeast. Aur zyadatar they causes subacute pulmonary infections. The examples we will be taking one by one. So let's move to the next slide. Yeah. So the introductory points of systemic mycosis, कि ये वाली जो infections होती हैं systemic mycosis, they result from inhalation of the spores that are of dimorphic fungi. यहाँ पे ये देखें again, ये mold form में environment में, और जब human being इसको inhale कर लेगा, spores के form में inhale कर लेगा, तो they will be growing as yeast. तो soil में किस तरह होता है और tissues में कैसे होता है. When it enters the lungs, lungs में जाके ये किस तरह differentiate हो सकते हैं spores, या तो yeast के form में रहेंगे या spherules में या specialized structures में develop हो जाएंगे. अब patients हमारे पास किस तरह के आएंगे, या तो asymptomatic होंगे या symptomatic होंगे, serious होंगे. और ये जो systemic mycosis हैं ये ख़ास areas में endemic होती हैं, ये localized होती हैं certain geographical regions. We will be discussing four members today, starting with coccidioides, moving to histoplasma, blastomyces and paracoccidioides. अब अगर हम ये फिगर देखते हैं तो ये देखिए आप, ऊपर जो हैं ये these are called as orthospores. और उसके बाद ये देखें जब orthospores जो हैं वो अलग हो जाते हैं अपने, उसके बाद वो अंदर जाके spores के form में develop होंगे, फिर इनके इर्द गिर्द एक ये देखिए एंडोस्पोर्स बन जाते हैं, और एंडोस्पोर्स के अंदर स्फेरियोल्स हैं, और ये जो स्फेरियोल्स हैं वो फिर जाके जब स्फेरियोल्स जो हैं वो रप्चर होते हैं तो एंडोस्पोर्स जो हैं वो डिसेमिनेट होते हैं और नए स्फेरियोल्स बना देते हैं. दिस इज द डिफरेंशियल डायग्नोसिस और द कंपेरिजन एंड कंट्रास्ट बिटवीन दीज टाइप्स ऑफ माइकोसिस. अच्छा, यहाँ पे इस टेबल में क्रिप्टोकोकस दिया हुआ है, तो क्रिप्टोकोकस जो है वो हमने और जगह पे इंशाल्लाह ताला डिस्कस करेंगे. सो द क्रिप्टोकोकस वी आर नॉट डिस्कसिंग टुडे अंडर दिस हेडिंग सिस्टेमिक माइकोसिस.
So let's move to the learning outcome that we are going to deal with case 1. Aaj humne 4 case dekhne and the case 1 is presenting to the outdoor and he is suffering from coccidioidomycosis. Coccidioidomycosis is the name of the disease and the causative agent is Coccidioiodes immitis or Coccidioiodes pseudaceae. Right? Coccidioidomycosis disease है जिसके साथ patient present हुआ और Coccidioiodes जो है they are the types of fungi. कौन कौन सी होती हैं इसमें आगे types? Immitis होती है और pseudaceae होती है. इसी का दूसरा नाम है valley fever. क्योंकि ये खास टाइप की वैलीज में एंडेमिक होता है. फॉर इंस्टेंस साउथ वेस्टर्न यूनाइटेड स्टेट्स में, लैटिन अमेरिका में, एरिजोना, मैक्सिको, सदर्न कैलिफोर्निया, नॉर्दर्न मैक्सिको, उस तरफ इनकी जो ये वाली जो बेल्ट है इसमें एंडेमिक है. तो ये सारी जो है ना ये वैली फीवर के नाम से मशहूर है. सेकेंड पिक्चर पे आप आ जाएं, अब आप ये देखिए ये स्फेरियोल्स से बने हुए एंडोस्पोर्स एंड स्फेरियोल्स. और अब आप लास्ट पिक्चर देख लें राइट साइड पे, तो कॉक्सिडायोआयोटिस इज अफेक्टिंग CNS, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, अफेक्टिंग द लंग्स, स्किन एंड मसल एंड बोन्स एंड जॉइंट्स. दैट मीन्स इट कैन डिसेमिनेट. छोटी सी साइकिल देख लेते हैं. अब आप ये देखिए नीचे से हम शुरू करेंगे लेफ्ट साइकिल से, लेफ्ट साइड से. सो सॉइल के अंदर माइसीलिया थे या मोल्ड फॉर्म थी. ऑर्थ्रोकोनिडिया इनहेल किए ह्यूमन बीइंग ने. डे 1 पे आ जाएं तो ऑर्थ्रोकोनिडिया एनलार्ज होने शुरू हो गए. डे 2 पे आ जाएं तो फ्री न्यूक्लियर डिवीजन शुरू हो गई. उसके बाद ये देखें आप स्फेरियोल्स बन गए और स्फेरियोल्स के अंदर एंडोस्पोर्स हैं और वो सारे अपने साइकिल कंटिन्यू कर रहे हैं. नाउ कॉक्सिडायोआयोडीज और कॉक्सिडायोआयोडोमाइकोसिस. अब ये जो पेशेंट हमारे पास आया है इसके पीछे क्या हिस्ट्री है. लेट्स स्टार्ट विद द प्रॉपर्टीज. अभी जैसे हमने जिक्र किया है कि कॉक्सिडायोआयोडीज जो हैं दे आर डायमॉर्फिक फंजाई. डायमॉर्फिक का क्या मतलब है कि सॉइल में और एनवायरनमेंट में मोल्ड के फॉर्म पे रहेंगे और टिश्यूज में जब आ जाएंगे, लंग्स में आ जाएंगे, तो दे विल बी डिवेलपिंग इन द फॉर्म ऑफ स्फेरियोल्स. ये पीछे हमने एग्जाम्पल भी देख लिया, पिक्चर भी देख ली. अब ये जो फंगस होती है ये एंडेमिक, मैंने आपको बता दिया कि कुछ जगहों पे ये एंडेमिक होती है. सॉइल में इट फॉर्म्स हाइफी और हाइफी होते हैं अल्टरनेटिंग ऑर्थ्रोस्पोर्स होते हैं, एम्प्टी सेल्स होते हैं. ऑर्थ्रोस्पोर आएगा, एम्प्टी सेल आएगा. ऑर्थ्रोस्पोर्स लाइट होते हैं, लाइट वेट होते हैं और आराम से विंड और एयर के साथ कैरी हो जाते हैं एंड द ह्यूमन बींग कैन इनहेल देम एंड इट विल कॉज द इन्फेक्शन ऑफ द लंग्स. Coming to the pathogenesis of the poor patient that is coming to the outdoor, lung में जाके क्या करेंगे? Orthospores, they form spherules जैसे हमने पिछली diagram में देखा and they are large, 30 mm in diameter. अब spherules जो होते हैं thick होते हैं, double wall होती है इनकी और इनके अंदर endospores भरे हुए होते हैं जैसे हमने last picture में देख लिया. अपॉन रप्चर ऑफ द वॉल, जब इनकी वॉल रप्चर हो जाएगी तो एंडोस्पोर्स रिलीज हो जाते हैं, डिफ्रेंशिएट होते हैं न्यू स्फेरियोल्स में और फिर वो कॉन्टीन्यूसली ग्रो करते रहते हैं. अब ये ऑर्गेनिज्म जो है ये स्प्रेड हो जाएगा उसी पेशेंट में, डायरेक्ट एक्सटेंशन हो जाएगी इसकी या वाया द ब्लड स्ट्रीम होगी. जब वाया ब्लड स्ट्रीम होगी तो डिसेमिनेशन के चांसेस होंगी. ग्रैनुलोमेटस लेशंस अगर हो सकती हैं किसी भी ऑर्गन में, लेकिन प्राइमरीली जैसे हमने पिछली पिक्चर में देखा है बोन्स में, मसल्स में, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, जहाँ पे जाके ये मेनिनजाइटिस कॉज कर सकता है. डिसेमिनेशन अभी आपको बताया हमने कि किसी भी जगह हो जाएगी और उन लोगों में ज़्यादा होती है जिनमें डिफेक्ट होता है सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी का. फॉर इंस्टेंस कहाँ पे होगी? ऑब्वियसली जो हमारे सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी के पेशेंट्स होते हैं, एड्स के पेशेंट हो गए जिनके पास इनसफिशियंट जो है वो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी है. और कैसे देखा जाएगा कि सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी ठीक है या नहीं है? तो जनरली जो पॉजिटिव स्किन टेस्ट एक हम करते हैं, एक स्किन टेस्ट करेंगे हम, अगर तो वो पॉजिटिव आया तो इसका मतलब ये है कि उसके पास, उस पेशेंट के, उस पर्सन के पास डिवेलप हुई भी है सफिशियंट इम्यूनिटी ताकि वो प्रिवेंट कर सके डिसेमिनेटेड डिजीज़. तो उनमें डिसेमिनेटेड डिजीज़ नहीं होगी. राइट, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी स्किन टेस्ट से हम देख सकते हैं.
क्लिनिकल फीचर्स, अब ये जो पेशेंट हमारे पास आउटडोर में बैठा है, तो क्लिनिकल फीचर्स जो है वो इसके क्या होंगे? एसिम्प्टोमेटिक भी हो सकते हैं, और पेशेंट जो है वो सिर्फ पॉजिटिव स्किन टेस्ट से बता सकता है कि उसके अंदर ये हुई थी डिजीज़ या नहीं हुई थी, या फिर प्रेजेंस ऑफ एंटीबॉडीज से बता सकते हैं। इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस के साथ आएगा, फीवर होगी, कफ होगी, सिम्टोमेटिक उसके साइन एंड सिम्टम्स होंगे, और रिजेंबल कर सकता है कम्युनिटी एक्वायर्ड नमोनिया के साथ भी। 50% जो होते हैं पेशेंट्स, उनके अंदर चेंजेस आते हैं लंग्स में, लंग्स में इनफिल्ट्रेट्स आ सकते हैं, एडिनोपैथी हो सकती है, इफ्यूजन हो सकती है, और सिर्फ 10% जो होते हैं वो डिवेलप कर सकते हैं एरिथीमा नोडियोजम को या आर्थ्रेल्जियाज को। एरिथीमा नोडियोजम हमने पहले भी पढ़ा हुआ है, सिंड्रोम इसका वैली फीवर कहते हैं क्योंकि वहाँ पे डेजर्ट्स में वैली फीवर्स वैलीज में होता है कैलिफोर्निया के। अच्छा, उसके बाद आ गया हमारा डिसेमिनेटेड डिजीज़। अब डिसेमिनेशन जहाँ जहाँ ब्लड स्ट्रीम के थ्रू आएगी वहाँ पे कौन सी जगह एविडेंस है हमारे पास? मेनिंजेस में इट कैन कॉज मेनिंजाइटिस, इन बोन्स ऑस्टियोमेलाइटिस, एंड स्किन्स में नोड्यूल्स कर सकते हैं। एरिथीमा नोड्यूजम क्या होता है, ये हमने पढ़ा था पीछे चैप्टर्स में, एंड इट वॉज सीन इन लेप्रेसी, पेशेंट ऑफ लेप्रेसी एंड पेशेंट ऑफ ट्यूबरक्लोसिस। इसमें रेड टेंडर नोड्यूल्स थे, डेजर्ट बम्प्स थी, एक्सटेंसर सरफेस ऑफ द स्किन ओवर द टिबिया एंड अल्मा। लेकिन ये नॉन स्पेसिफिक होता है, ये जो एरिथीमा नोड्यूजम होता है दिस इज अ नॉन स्पेसिफिक साइन। हिस्टोप्लाज्मोसिस में भी ये डिवेलप हो सकता है। लैब डायग्नोसिस हम किस तरह करेंगे? अब इसमें यह है कि एक स्किन टेस्ट करते हैं फंगल एक्सट्रैक्ट से। फंगल एक्सट्रैक्ट जो होंगे स्पिरुलिन भी हो सकता है, कॉक्सीडायोडीन भी हो सकता है, और 5 मिलीमीटर का इंड्यूरेशन होगा। जब हम इंजेक्शन लगाएंगे तो विदिन 48 आवर्स के बाद वहाँ पे 5 mm इंड्यूरेशन बन सकती है, और स्किन टेस्ट जो है वो 2 से 4 वीक्स ऑफ इन्फेक्शन के बाद ही पॉजिटिव आए। अब हम माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन कर सकते हैं, अफेक्टेड टिश्यू स्पेसिमेन लेंगे, वहाँ पे हमें स्फेरियोल्स नज़र आ सकते हैं माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन में। कल्चर जब हम करेंगे सेबरोड जैगर पे तो हमें सेप्टेट हाइफी और ऑर्थ्रोस्पोर्स नज़र आएंगे, और ये रिमेंबर दे आर वेरी इन्फेक्शियस, दैट्स वाई आई हैव रिटन देम इन रेड कलर। इसमें आपको प्रॉपर प्रोटोकॉल और प्रॉपर जो अपना है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट और बायोसेफ्टी कैबिनेट्स में ये डील होता है ये स्पेसिमेन। IgM की प्रेजेंस देख सकते हैं, IgG की देख सकते हैं, जो कि हमें एक्यूट इन्फेक्शन बता सकती है या प्रीवियस इन्फेक्शन बता सकती है। उसके अलावा हम कॉम्प्लीमेंट फिक्सेशन टेस्ट कर सकते हैं और पॉलीमरेज चेन रिएक्शन टेस्ट कर सकते हैं। द ट्रीटमेंट कंसिस्ट ऑफ, ट्रीटमेंट जो है वो एसिम्प्टोमेटिक हो अगर या माइल्ड हो तब तो कोई ट्रीटमेंट नहीं चाहिए। फ्लूकोनाजोल एंड आइट्रोकोनाजोल कैन बी प्रिस्क्राइब फॉर यू नो परसिस्टिंग लंग लेशंस और माइल्ड डिसेमिनेटेड डिजीज में। स्वियर अगर डिसेमिनेटेड डिजीज हो जिसमें बोन लेशंस भी इन्वॉल्व हो गई हों, बोन्स भी हों, तो उनको हम ट्रीट कर सकते हैं एम्फोटेरिसिन बी से। एंड इन केस द पेशेंट इज डिवेलपिंग मेनिंजाइटिस तो फ्लूकोनाजोल इज द ड्रग ऑफ चॉइस। देयर इज नो वैक्सीनेशन, प्रिवेंशन इन्वॉल्व्स कि उन एरियाज में आप ना जाएं जहां पे ये एंडेमिक, राइट। ऑर्गन ट्रांसप्लांट के पेशेंट्स और जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड पेशेंट्स होते हैं उनके उनको भी हम फ्लूकोनाजोल प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। सो दिस वॉज द pathology, pathogenesis, clinical features, transmission, lab diagnosis and treatment of case 1 and the patient was suffering from coccidioidomycosis. Let's move to case number 2, that is a patient that has come to you with histoplasmosis and the causative agent here is histoplasma capsulatum or histoplasma dubosai. अब यहाँ से हम देख लेते हैं कि ये देखिए आप लेफ्ट साइड पे लंग इन्फिल्ट्रेट्स हैं, यहाँ पे आपको नीचे वाली पिक्चर लेफ्ट साइड पे अब आप ये देखें बडिंग से यीस्ट नज़र आ रहे हैं, और यहाँ पे राइट साइड की पिक्चर्स को भी ऑब्जर्व करें। लेट्स सी कि इनमें क्या क्या हमें व्हाट वी कैन यू नो गेट फ्रॉम दीज पिक्चर्स। सो कमिंग टू हिस्टोप्लाज्मा, the patient is suffering from histoplasmosis and the causative agent is histoplasma capsulatum or dubosai. properties kya hoti hain iski,
डायमॉर्फिक होते हैं, वही अगेन वही वाली बात है कि सॉइल में मोल्ड के तौर पे होंगे, टिश्यूज में यीस्ट के तौर पे होंगे। उसके अलावा ये दो टाइप के एसेक्सुअल स्पोर्स बनाते हैं। नंबर वन ट्यूबरक्लेट मैक्रोकोनिडिया, जैसे नाम से जाहिर है इट विल बी टिपिकली थिक वॉल्स, और उसके बाद माइक्रोकोनिडिया, जैसे नाम से जाहिर है दे विल बी स्मॉलर स्पोर्स। ट्रांसमिशन अब इनकी कैसे होती है? फंगस हम देख लेते हैं, ये भी एंडेमिक होती है, उस ओहियो हो गया, मिसिसिपी रिवर वैलीज हैं, बर्ड, और कहाँ से ये ट्रांसमिट होती है? बर्ड ड्रॉपिंग से, स्पेशली जो स्टारलिंग्स होती हैं उनकी ड्रॉपिंग से, या बैट इन्फेस्टेड केव्स। इसका मतलब जो ट्रेवलर्स हैं या जो ज्योग्राफिकल यू नो बीबीसी पे ये नेशनल ज्योग्राफिक चैनल्स आते हैं जिन पे वो केव्स एक्सप्लोरर हैं, टूरिस्ट हैं, माउंटेनियर्स हैं, वो लोग ज़्यादा अफेक्ट हो सकते हैं उन वैलीज में। एंड यू नो वैलीज आर सराउंडेड बाय द माउंटेंस। तो इसमें दो हो गई, बर्ड ड्रॉपिंग स्टारलिंग्स की और बैट इन्फेस्टेड केव्स। ट्रांसमिशन अब किस तरह होगी? ऑब्वियसली ट्रांसमिशन जो है वो स्पोर्स से होगी, और इनहेल्ड स्पोर्स जो हैं ये अब एनगल्फ हो जाते हैं बाय मैक्रोफेजेस। जब ये इनहेल किया स्पोर्स ने ह्यूमन बॉडी में इनहेल हुए और स्पोर्स को मैक्रोफेजेस ने एनगल्फ कर लिया, और वहाँ पे जाके ये ओवल बडिंग यीस्ट के तौर पे डेवलप हो गए। पिछली स्लाइड देखें आप, ये देखें बडिंग हो रही है यीस्ट में, ठीक, ओवल बडिंग यीस्ट के तौर पे दे विल बी सर्वाइविंग। अच्छा, अब ये सर्वाइव करते हैं इनसाइड द मैक्रोफेजेस, और ये किस तरह सर्वाइव करते हैं? ये अल्कलाइन सब्सटेंसेस प्रोड्यूस करते हैं, फॉर इंस्टेंस बायोकार्बोनेट एंड अमोनिया। अब बायोकार्बोनेट और अमोनिया जब ये रिलीज करेंगे तो रेज हो जाएगा पीएच का, और जब रेज हो जाएगा पीएच अंदर तो इनएक्टिवेट हो जाएंगे एंजाइम्स, फेगोलाइसोसोम्स के जो एंजाइम्स हैं वो इनएक्टिवेट हो जाएंगे, और ये जो फंगाई हैं ये वहाँ पे आराम से ये अपने सर्वाइवल को ये यकीनी बना लेंगे, राइट। अब इसमें ये है कि अब ये जो ऑर्गेनिज्म है ये थ्रू आउट द बॉडी जो है ये वाइडली स्प्रेड हो सकते हैं, लेकिन बेसिकली ये ज़्यादातर लिवर को और स्प्लीन को इन्वॉल्व करते हैं, और स्मॉल ग्रैनुलोमेटस फोकाई जो हैं ये वहाँ पे बनाते हैं, जो कि अक्सर खुद कैल्सिफिकेशन से हील कर जाते हैं। पैथोजेनेसिस अब क्या आएगी कि स्फीयर डिसेमिनेटेड हिस्टोप्लाज्मोसिस। एक तो हमारी थी ना कि लाइट हो गई, एसिम्प्टोमेटिक हो गई, या बिल्कुल जो है वो लाइट से सिम्टम्स अपीयर हुए। स्फीयर डिसेमिनेटेड हिस्टोप्लाज्मोसिस कहाँ पे जाएगी और कहाँ डिवेलप होगी? स्मॉल माइनॉरिटी ऑफ इन्फेक्टेड पर्सन्स जैसे इन्फेंट्स हो गए, उसके अलावा रिड्यूस सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, पेशेंट्स विद एड्स हो गया, इस और ये जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट्स हैं उनमें ये ज़्यादातर डिजीज करेगी। पैनसाइटोपिनिया भी हो सकता है, और अल्सरेटेड लेशंस होंगी पेशेंट की टंग पे। सो ये दीज आर द टिपिकल ऑफ डिसेमिनेटेड हिस्टोप्लाज्मोसिस। एरिथीमा नोड्यूजम भी बन सकता है, और एरिथीमा नोड्यूजम साइन किस चीज़ का है? वी हैव डिस्कस देम ट्वाइस बिफोर, सो यू हैव टू रिमेंबर कि एरिथीम व्हाट इज मेंट बाय एरिथीमा नोड्यूजम, व्हाट डज इट इलस्ट्रेट्स, एंड विच डिजीजेस द पेशेंट कैन रिप्रेजेंट विद एरिथीमा नोड्यूजम। स्किन टेस्ट हम कर सकते हैं, इसमें माइसीलियल एक्सट्रैक्ट लेते हैं, और अगेन ये 5 मिलीमीटर इन ड्यूरेशन देगा, लेकिन 2 से 3 वीक्स आफ्टर इन्फेक्शन, और ये रिमेन होता है पॉजिटिव फॉर ईयर्स एंड ईयर्स। लेकिन ये कन्फ्यूजन क्रिएट करता है, इसकी कोई इतनी अच्छी सेंसिटिविटी और स्पेसिफिसिटी नहीं है, फॉल्स नेगेटिव रिएक्शंस भी आ सकते हैं डिसेमिनेटेड डिजीज में, तो स्किन टेस्ट इतना ज़्यादा डायग्नोसिस के लिए यूज़फुल नहीं है। उसके अलावा जो स्किन टेस्ट है स्टिम्युलेट कर सकता है एंटीबॉडी रिस्पॉन्स को, और सीरोलॉजिकल टेस्ट भी डिस्टर्ब कर सकता है। कमिंग टू द लैब डायग्नोसिस ऑफ द केस 2 दैट वाज सफरिंग फ्रॉम हिस्टोप्लाज्मोसिस, लैब डायग्नोसिस में क्या करेंगे? वी विल टेक द टिश्यू बायोप्सी स्पेसिमेन, बोन मैरो एस्पिरेट ले सकते हैं, और जब हम माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन करेंगे तो वहाँ पे ओवल यीस्ट नजर आएंगे विद इन द मैक्रोफेजेस। सेवेरोड जैगर पे इट विल बी सीन बाय फॉर्मिंग ऑफ हाइफी, ट्यूबरक्लेट मैक्रोकोनिडिया हो सकते हैं जब हम इन्हें 25 डिग्री पे करेंगे, और यीस्ट के फॉर्म पे करेंगे देखेंगे जब हम इसको 37 डिग्री सेल्सियस पे इंक्यूबेटर में रखें। उसके अलावा अब हम इसमें एलाइजा टेस्ट भी कर सकते हैं, या हिस्टोप्लाज्मा आरएनए डिटेक्ट कर सकते हैं विथ डीएनए प्रोब्स।
उसके अलावा कॉम्प्लीमेंट फिक्सेशन टेस्ट है, आईडी टेस्ट है जिसको इम्यूनोडिफ्यूजन टेस्ट कह सकते हैं। पेशेंट ऑफ एड्स, उनमें हम क्या देख सकते हैं इम्यूनोकॉम्प्रोमाइज पेशेंट्स में, हम हिस्टोप्लाज्मा का एंटीजन इन देयर यूरिन सैंपल, यूरिन सैंपल जो है उसमें हम हिस्टोप्लाज्मा एंटीजन डिटेक्ट कर सकते हैं क्योंकि एंटीबॉडी टेस्ट इनमें एड्स के पेशेंट में नेगेटिव हो। सो दिस वॉज द लैब डायग्नोसिस एंड द ट्रीटमेंट कंसिस्ट ऑफ एसिम्प्टोमेटिक या माइल्ड, अगर बिल्कुल लाइट प्राइमरी इन्फेक्शियस डिजीजेज हैं तो इतनी ज़रूरत नहीं होती थेरेपी की, लेकिन जो जो प्रोग्रेस करेंगे लंग लेशंस तो हम ओरल हाइड्रोकोनाजोल दे सकते हैं। डिसेमिनेटेड डिजीज या मल्टीपल ऑर्गन्स इन्वॉल्व हो जाएँ सो वी आर गोइंग टू प्रिस्क्राइब पेरेंट्रल हाइड्रोकोनाजोल या एम्फोटेरिसिन बी, लाइपोसोमल एम्फोटेरिसिन बी भी दे सकते हैं जिसमें किडनी डिजीज हो पेशेंट्स में। मेनिनजाइटिस में वी कैन यूज फ्लूकोनाजोल क्योंकि ये आराम से स्पाइनल फ्लूइड में और सीएसएफ में पेनेट्रेट कर सकते हैं। ओरल हाइड्रोकोनाजोल कहाँ यूज होती है, वहाँ पे जहाँ पे ये इम्यूनोसप्रेस्ड पेशेंट्स हो, फॉर इंस्टेंस एड्स के पेशेंट्स, राइट। सो कमिंग टू द आवर सेकेंड लास्ट केस, दैट वॉज केस नंबर 3 and he is representing to the outdoor with blastomycosis and the organism behind blastomycosis is blastomyces dermatitis। यहाँ पे अब हम ये देख लेते हैं environmental form mold में है, उसके अलावा host associated form ये देख लीजिए, आगे आपके ये skin infections आ गई और ये budding हो गई। The properties are diamorphic, again diamorphic, पीछे हमने देखा है mold form में और yeast form में। They are round yeasts and single broad based bud. Round yeasts हैं और single broad based buds and single broad based buds हैं इनके। अच्छा अब इसमें हम differentiate करते हैं इनको, differentiate किस तरह करते हैं, जो Cryptococcus neoformans है उसका narrow based bud होता है और इनका ब्रॉड बेस बर्ड होता है। इसको हम इस तरह भी याद कर सकते हैं कि बी से ब्रॉड है और बी से ही ब्लास्टोमाइसिस डर्मेटिटिस है, तो इसका ब्रॉड बेस बर्ड होगा। लेट्स हैव अ लुक, ये देखें ये राइट साइड पे जो लास्ट पिक्चर है इसमें आप बर्ड देखें कि उसकी जो बेस है वो भी उतनी ही चौड़ी है, कोई बहुत नैरो एंगल बेस नहीं है। एंडेमिक है अगेन ये कुछ रीजन्स में एंड इट इज़ कॉज्ड बाय इनहेलेशन ऑफ द कोनिडिया, इनहेलेशन ऑफ कोनिडिया होते हैं, छोटे छोटे कोनिडिया बने हुए होते हैं और जिनकी वजह से जब वो इनहेल हों तो ये डिजीज कॉज कर सकती है। ट्रांसमिशन विल बी ऑब्वियसली बाय रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, डिसेमिनेशन हो सकती है इसकी टू डिफरेंट ऑर्गन्स, अल्सरेशन होगी, ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन है और ग्रैनुलोमा कहाँ कहाँ बन सकता है, स्किन में, बोन्स में या कहीं भी अदर साइड्स में। लैब डायग्नोसिस विल बी कंसिस्टिंग ऑफ, जब हम टिश्यू बायोप्सी स्पेसिमेन लेंगे तो थिक वॉल्ड यीस्ट सेल्स होंगे और सिंगल ब्रॉड बेस्ड बड्स होंगे, राइट, जो हमने पीछे पिक्चर देखी है। कल्चर सेबर और जैगर पे करेंगे तो हाइफी हमें नज़र आ सकते हैं पियर शेप्ड कोनिडिया के साथ, राइट, पियर शेप्ड कोनिडिया। अब आप ये फिर दोबारा पिक्चर देखें, अब ये लग रहा है थोड़ा सा अगर हम इसको याद रखने के लिए करें तो पियर शेप या जैसे नाशपाती की शेप होती है, ऐसे होती नहीं है याद रखने के लिए। पीसीआर पॉलीमरेज चेन रिएक्शन कर सकते हैं और आपने पेशेंट नंबर 3 को ट्रीट करना है विद हाइड्रोकोनाजोल और एम्फोटेरिसिन बी। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट फॉर टुडे इज डीलिंग विद अ केस 4 दैट हैज कम टू द आउटडोर विद अ डिजीज दैट इज कॉल्ड एज पैराकोक्सीडायोहाइड्रोमाइकोसिस and the organism behind the causative agent of the disease is Parakoxidioiodes brasiliensis, right? अब हम ये पिक्चर देख लेते हैं। लेफ्ट साइड पे आप देखें ये वैसा कुछ दिखाई दे रहा है कि जैसे आप ये कह लीजिए कि बर्ड्स जो हैं यीस्ट की मल्टीपल हैं, एक तो बर्ड्स देखें एक सिंगल सेल से मल्टीपल बर्ड्स हैं और ये बिल्कुल वैसा लग रहा है कभी शिप में या कभी सेल किए आपने, बोट सेल किए प्रॉपर उसके साथ जिसको हम व्हील कहते हैं कैप्टन्स व्हील, तो ये देखें आप उसकी तरह लग रहा है कैप्टन व्हील अपीयरेंस। क्लिनिकल फीचर्स पे ये देख लें पेशेंट के साथ क्या क्या चीज़ यहाँ पे प्रेजेंट हो रही है एंड देन वी विल बी मूविंग फॉरवर्ड।
प्रॉपर्टीज अगेन इट इज़ डायमॉर्फिक फंगाई. यीस्ट जो होती हैं थिक वॉल्ड होती हैं, मल्टीपल बर्ड्स हैं. अभी हमने पिछली पिक्चर में देख लिया है कि ये देखें 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो 6 बर्ड्स जो हैं मल्टीपल बर्ड्स के साथ ये अराइज होती है. एंड इट इज़ प्रेजेंट अगेन इन द सॉयल एंड एनवायरनमेंट. ट्रांसमिशन विल बी बाय इनहेलेशन ऑफ स्पोर्स एंड दे विल बी इन्फेक्टिंग द लंग्स. ओरल म्यूकस मेम्ब्रेन लीजन्स भी हो सकती हैं, लिम्फ नोड एनलार्जमेंट है एंड डिसेमिनेशन है. अब पीछे चलते हैं, ये देखें ओरल म्यूकस मेम्ब्रेन लीजन्स हैं. डिसेमिनेट अगर हुआ तो किसी भी ऑर्गन को इन्वॉल्व कर सकता है, और चूंकि रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन है तो इट इज़ गोइंग टू बी कॉज्ड बाय जो प्राइमरी फोकस ऑफ इन्फेक्शन होगा वो लंग्स होगा. लैब डायग्नोसिस में दिस इज द पॉइंट विच आई वॉज डिस्कसिंग, दैट इज शिप कैप्टन्स व्हील अपीयरेंस ऑफ द बर्ड्स. बस ले सकते हैं स्पेसिमेन, टिश्यूज लेंगे, कल्चर करेंगे और 2 to 4 weeks जो है स्पेसिमेन 2 to 4 weeks इसका जो होता है ना ये स्लो ग्रोअर होता है, तो आपने 2 to 4 weeks तक इसको करना है. और स्पेसिमेन में फिर टिपिकल ऑर्गेनिज्म जो है वो सेबर और सैगर पे ग्रो करेंगे. स्किन टेस्ट जो है ज़्यादा हेल्पफुल नहीं होते हैं. सीरोलॉजिकल टेस्टिंग अगेन कॉम्प्लीमेंट फिक्सेशन से और आई डी इम्यूनोडिफ्यूजन से होती है. ट्रीटमेंट कंसिस्ट ऑफ हाइड्रोकोनासोल. So the take-home message is, by now, I'm sure that you can define diamorphic fungi के जो environment में होते हैं उसमें mold form में होते हैं, mycelia होते हैं, और जब वो inhale कर लेते हैं human body में आते हैं तो tissue में जब आएंगे तो yeast form में आएंगे, spirules form में आएंगे. We have discussed different aspects of systemic mycosis. हमने इनकी morphology सब की पढ़ी है, सारे diamorphic हैं, सारे जो हैं वो एंडेमिक हैं, सारे डिफरेंट रीजन्स ऑफ द वर्ल्ड में प्रेजेंट हैं. उसके अलावा इनके हमने बाकी और कैरेक्टरिस्टिक्स देखे हैं, कॉक्सीडायो आयोडीज का पेशेंट किसके साथ आएगा, ब्लास्टोमाइसिस का कैसे आएगा, हिस्टोप्लाज्मा का एंड पैराकॉक्सीडायो आयोडीज. देन वी डिस्कस देयर मोड ऑफ ट्रांसमिशन. तकरीबन सबका एक ही है, रेस्पिरेटरी ट्रैक से ही जा रहे हैं. उसके अलावा ये जब लैब डायग्नोसिस और क्लिनिकल फीचर्स में थोड़े से डिफरेंट हैं, कोई जो है वो म्यूकस मेम्ब्रेन को ज़्यादा इन्वॉल्व कर रहा है, कोई हमारे CNS में जा रहा है, कोई बोन्स एंड जॉइंट्स एंड मसल्स में कर रहा है, लंग इसमें तकरीबन सब में इन्वॉल्व हो रहा है ऑब्वियसली, और वहीं से डिसेमिनेट होगा बाय ब्लड. सो वी हैव मेट 4 पेशेंट्स सिटिंग इन द आउटर डिपार्टमेंट एंड वी हैव यू नो वी हैव डिस्कस देयर पैथोजेनेसिस, रूट ऑफ ट्रांसमिशन, क्लिनिकल फीचर्स हमने इनके देखे, टेबुलेटेड फॉर्म में कंपेयर एंड कंट्रास्ट किया. लैब डायग्नोसिस में हमने स्पेसिफिक फॉर्म्स हमने याद रखनी है कि किस में नैरो बेस बर्ड होती है, किस में ब्रॉड बेस बर्ड होती है, किस में हमारे पास हाइफी नज़र आते हैं, किस में माइक्रोकॉनिडिया, कौन सा स्लो ग्रोअर है, किसको 25 डिग्री पे जब करेंगे तो क्या नज़र आएगा, जब 37 डिग्री पे करेंगे तब क्या नज़र आएगा, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन में क्या आएगा, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. एंड इन द लास्ट दैट ऑब्वियसली वी ऑल आर रिलेटेड टू द हेल्थ केयर सिस्टम, सो यू हैव टू ट्रीट एंड मैनेज द पेशेंट्स इन द बेस्ट पॉसिबल वे. Today's lecture is dedicated to author of Kumar and Clark's, that is the standard textbook of medicine, and she is B.J. Kumar, Parveen J. Kumar, and this picture was taken in Dubai, UAE. I wish you all best of health and best of spirits. So let's meet tomorrow with a new lecture in the upcoming session. Jazakallah for listening. Stay blessed. Allah Hafiz.